सोनभद्र पुलिस ने नशे के अवैध कारोबार पर एक और बड़ी कार्रवाई करते हुए झारखंड के रांची से करोड़ों रुपए मूल्य की गैरकानूनी कफ सिरप की खेप को बरामद किया है। पुलिस ने बताया कि तस्कर इस कफ सिरप को चावल की बोरियों में छिपाकर परिवहन कर रहे थे, यानी ले जा रहे थे। जांच के दौरान 134 पेटियों में भरी कुल 13,400 शीशियां जब्त की गई। इस अभियान से नशे के अवैध नेटवर्क को बड़ा झटका लगा। आपको बता दें कि कुछ सप्ताह पहले रॉबर्ट्सगंज में भी कफ सिरप की बड़ी खेप पकड़ी गई थी, जिससे पुलिस अब इस पूरे गिरोह के तार जोड़ने की फिराक में है। और अधिकारियों के अनुसार ये कार्रवाई मादक पदार्थों की अवैध तस्करी पर रोक लगाने की दिशा में एक महत्वपूर्ण सफलता मानी जा रही है।